बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ फैसल मजीद, सदर फ्रेश फ्रूट वेजिटेबल ट्रेडर्स एसोसिएशन पंजाब। लिस्टें बेसिकली दो तैयार होती हैं। एक थोक रेट लिस्ट होती है जो मंडी में वो सर्व की जाती है और मंडी के रेट होते हैं। एक परचून लिस्ट है जो आपके सामने स्क्रीन पर चल रही है। इस पर आप खरीदारी करें और अगर कोई इशू आता है तो रेट लिस्ट पे नंबर भी दर्ज है, आप कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।